हाज़रीन बुजुर्गों और दीनी भाइयों पर्दा नशी माएँ और बहनों हम और आप काफ़ी देर से बैठे हैं और अख़ीर में हज़रत अमीर शरीयत दामद बरक़ात आलिया का सदारती खिताब से बात करना है तकसीम इत का वो मंज़र भी देखना है हमें साथ साथ दस्तार बंदी का जलवा भी अपनी नज़रों के सामने आते हुए देखना है इसलिए मैं आपके दरमियान ज़्यादा देर हायल नहीं होना चाहता सिर्फ दो बातें आप हजरात के सामने अर्ज करनी है। पहली बात तो यह अर्ज करनी है कि यहाँ जितने मुआज़ मेहमान तशरीफ लाए हैं चाहे वो हमारे पीछे हैं या हमारे आगे बैठे हैं उन तमाम हजरात की इस आमद पर शरिया में हम उन हज़रत हजरतमीर शरीत और तमाम शरिया और कारकुनान इमारत की तरफ से मुबारकबाद पेश करते हैं मुफ्ती जरा बैठ जाते हैं तक कुछ कह सके तशीफ तो रख निज़ामबाद में हो जा। बैट जाए बैठ जाइए बैठ जाइए रुक जाइए अर्ज कर रहा था कि सबसे पहले आप हजरात काबिल मुबारकबाद हैं शरिया की आवाज पर आफदरत यहां तशरीफ लाए और उस खुशनवामा मंजर को सुनने और अजहर के सदारती खिताब और की जियारत के लिए तशरीफ लाए मुझे दो बातें अर्ज करनी है पहली बात तो ये कि इमारत शरिया मिलत की रहनुमाई के लिए है इमारत शरिया ने सौ साल से इस मुल्क की और इस मिल्लत की क़ियादत का फरीजा अंजाम दिया है यह इा कोई खैराती इदारा नहीं है ये इारा चाँद निकालने और उसके ऐलान के लिए यह इदारा नहीं है जैसा कि समझा जाता है ये इदारा रिलीफ तकसीम करने के लिए सिर्फ नहीं ये अदारा एक फिक्र है एक इस्लामी फिक्र है कि मुसलमानों को पूरी अज़मत शान और वक़ार व तमकनत के साथ इस्लामी शार इस्लामी तहजीब इस्लामी वक़ार और पूरे दीन के साथ अपने ईमान के साथ इस मुल्क में कैसे जीना है इस काम के लिए इहिर है कि उसी फिक्र को इमारत शरिया ने और इमारत के उमरा ने हर जमाने में वसाता इसीलिए भी आपने सुना तफसी से हमारे शरिया के मकाम नाजिम साहब ने आपके सामने बताया कि इमारत की क्या क्या खिदमत आपने तफसील से सुना लेकिन अगर आप इसको समझना चाहें तो आपको समझना चाहिए कि हमारे शरिया इस मुल्क का वो वाहिद इदारा है जिन्होंने हर प्लेटफार्म पर इस अंदाज से खिदमत अंजाम दी है कि इस पूरे मुल्क नहीं बर सजीर में इसकी कोई नज़ीर कोई मिसाल नहीं है आप देखिए हमारे शरिया बच्चों के दिलों में ईमान यकीन को राशिक करने के लिए मकातब का निज़ाम और उसका जाल इस मुल्क में बिछा रही है हमारे शरिया ने तालीम का इंतज़ाम किया आपने देखा कि दारालूमल इस्लामिया में एक अली तालीम का एक मिसाली अदारा कायम किया वहाँ आलिम भी बनाया जा रहा हाफिज़ भी बनाया जा रहा है आपने देखा तफ़्रन केफाज पैदा हो रहे आपने देखादुली के जरिए इफ्ताह और मुफ्ती तैयार हो रहे काजी तैयार हो रहे आपने देखा कि हमारे यहाँ मरकजी दारुल दार्कजा में तदरीब करते हैं कुजात और पूरे मुल्क नहीं बैरून मुल्क और पूरी दुनिया में ये कुजात और फैसले अंजाम दे रहे आप अगर इसको समझना चाहें तो आप समझें कि हमारे शरिया ने ये देखा कि इस्लाम की सही तर्जमानी इस्लाम की सही चेहरे और सही तस्वीर को अगर मुल्क को मिल्लत के लिए पेश करना है और इस्लाम के चेहरे को मस्त करने वाले उसको धुंधला करने वालों को अगर जवाब देना है तो शरिया ने हर जमाने में उसका जवाब दिया है इसीलिए आपने देखा कि यहां सारे अफराद तैयार करें असली दारों को देख रहे हैं आप कि आपके सामने पारा मेडिकल के जरिए आई टी आई के जरिए हॉस्पिटलों के जरिए किस अंदाज से फैली हुई खिदमात इसकी है। तो जाहिर है ये मिल्लत की रहनुमाई का मामला है जहाँ-जहाँ, जैसे जैसे जिस तरह जरूरत पड़ती गई हमारा शरीयत ने उसको परवान चढ़ाया मौजूदा मेरे शरीयत ने जिस अंदाज से उसको वसात बख्शी बख्शी और अपने तदब्बर और फरासत से छोड़े हुए कामों को जिस अंदाज से आगे बढ़ाने का फरीजा अंजाम दे रहे हैं वो आप हजरात की नजरों से बोशीदा नहीं है दूसरी बात जो मुझे अर्ज करनी है वो आज के और की मुनासबत से अर्ज करनी हिफ़ कुरान के लिए दस्तार बंदी का यह मामला मैं अपने मुर्शद ग्रामी तदर वफ़िर इस्लाम हजरत मौलाना सैयद मोहम्मद वली रहमानी रहमतुल्लाह अलैह का वो जुमला अबराज से नकल करना चाहता हूँ वो फरमाया करते थे जलसे दस्तार बंदी के मौके पर बा रहा कि लोगों अपने बच्चों को लालच में ही कम अज़ कम हाफिज़ कुरान बना लो कि कल क़यामत में ये तुम्हारी नजात का सामान हो जाएगा हमारे यहाँ इतनी बड़ी आबादी के अंदर मुख्तलिफ दर्जे हिफ़्ज़ हैं लेकिन यहाँ कई दरसगहें होनी चाहिए लेकिन तलबा नहीं आती अगर आप हजरा अपने तलबा को भेजें और इसको वसात दें और इसकी तरफ मुतव हों इसकी आजमत इसकी अहमियत और अफादियत को आप हजरा महसूस करें तो इस स्टेज से ये पैगाम आप हजरात को लेकर जाना चाहिए कि हमें इसे आगे बढ़ाना है इसे वसात बख्शनी है इस मौजू पर आप अगर ध्यान दें कि अपने हर घर से एक फर्द ज़रूर हाफिज कुरान हो जाए अपने बच्चों में से एक ही बच्चे को सही हिफ्ज़ कुरान के लिए जरूर अकाफ़रवा दें आपने उसके फजाइल बनाती बहनिया ज़रूरत सब सुन ली इसलिए इस, इस मौजू पर कुछ नहीं कहना बस दुआ फरमाए कि अल्लाह ताली हमें और आप सबको इस इजलास के का जो पैगाम है उसको लेकर जाने की तोफ़ी नसीब फरमाए और अल्लाह ताली हमारे शरिया को इसकाम अता फ़रमाए और आप हजरात के तान और आप हजरात की तोज्जहत का इसे मरकज बनाए आमीन व आखिर दावाना अनहमद रबीआल